हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल वचन। आज मैं आपको बताने वाली हूँ खांसी रोकने के आसान घरेलू नुस्खे। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। जब सांस नली में ब्रोंकाइटिस या कोई इन्फेक्शन या साइनस इन्फेक्शन हो जाता है या बलगम जमा हो जाता है तो इस परत को साफ करने के लिए खांसी आती है। खांसी आने से श्वास नली में जमा कफ बाहर निकल आता है ताकि सांस लेने में परेशानी ना हो। खांसी की समस्या कभी कभी बहुत ज्यादा परेशान करती है, जिससे लोगों का सोने, पढ़ने, बैठने और किसी से बात करने में भी मुश्किल होने लगती है। आमतौर पर खांसी सर्दी, जुकाम और फ्लू के दौरान होती है। खांसी की समस्या के पीछे का मुख्य कारण वायरस होता है। अगर आपको 7 दिन से ज्यादा समय तक खांसी होती है तो आपको डॉक्टर को दिखाना बहुत जरूरी होता है। लेकिन साधारण खांसी को रोकने के लिए आप कुछ आसान टिप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि खांसी को रोकने के लिए आप किन टिप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। 1. बहुत सारा पानी पिए। बलगम खांसी आने का मुख्य कारण होता है, लेकिन पानी पीने से ये गीला पड़ जाता है जिससे खांसी नहीं आती है। इसलिए खांसी रोकने के लिए पानी पीते रहना एक बेहतर उपाय होता है। 2. सिर को थोड़ा ऊपर करके सोए। खांसी से बचने के लिए सोते समय ये उपाय करना काफी फायदेमंद होता है। ये सांस को गले से जाने से रोकता है, जिससे खांसी नहीं आती है। साथ ही एसिड रिफ्लक्स को कम करने के लिए ये फायदेमंद होता है। 3. स्टीम का उपयोग करें। खांसी से राहत दिलाने के लिए ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करना बहुत ही फायदेमंद होता है। ये बलगम को काफी ढीला कर देता है, जिससे उसे आसानी से साफ किया जा सकता है। ये श्वसन नली को सूखने नहीं देता, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। 4. नेजल स्प्रे का उपयोग करें। नेजल स्प्रे का इस्तेमाल करके खांसी से बचा जा सकता है। ये आपके बार बार खांसी आने की समस्या को भी दूर करता है। 5. 1 चम्मच शहद का सेवन करें। रात को सोने से पहले शहद का सेवन करने से आपको बार बार खांसी नहीं आती है, इसलिए रात को चाय के साथ शहद का या फिर सिर्फ शहद का सेवन करें। इसके एंटीबैक्टीरियल गुण आपकी खांसी को ठीक करने में मदद करते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू।